अच्छा, ये तरतीब हमने आपको हर डिजीज में दी है, लेकिन कुछ चीज़ें निकल जाती हैं, कुछ चीज़ें नहीं आ जाती। आप ये ना कहें कि पहले पिछले जब किडनी का इसने लेक्चर दिया तो फिर भी ग्रुप डाला था, अब उस ग्रुप को भी अब अगर गौर से जब पढ़ेंगे ना, जैसे हम छोटे होते थे या भी बिजनेस भी, तो वो एक जंग अखबार वाला ना एक बनाता था, वो खाका सा ए और ए, एक गेम सी बनाता था, इसमें और इसमें फ़र्क निकालें तो उसमें कोई ना कोई फ़र्क होता था। ये पिछले लेक्चर में आप नहीं कि ये ग्रुप इसने पिछले में भी डाले थे, आप गौर से पढ़ेंगे तो उसमें कोई फ़र्क होगा, कुछ दवाइयाँ निकल गई होंगी, कोई नई ऐड हो गई होंगी, कुछ निकल गई हैं, कुछ नहीं। आप पटोसन उसमें नहीं थी, पटोसन इधर आ गई। तो कई ऐसी चीज़ें हैं जो उधर, जैसे RS वायरस उधर नहीं था, RS वायरस इधर आ गया, इन्फ्लुएंजा नहीं था, फर्ज कर आया था यानी, तो कुछ चीज़ें निकलेंगी, कुछ और आ जाएगी, लेकिन सीक्वेंस ये होगा कि ये ग्रुप पहले, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। ये तरतीब हमने इसलिए ली है कि आपको सिलेक्शन ऑफ मेडिसिन में ये बिल्कुल खुदा ने, नेचर ने एक दवाई के अंदर उसने प्लांट में भी रखी हुई है, उसने मिनरल में भी रखी हुई है, उसने पॉइजन में भी रखी हुई है, उसने सोल्ट में भी रखी हुई है। कम दर्जा होगा तो उधर चले जाएंगे, उससे ऊपर दर्जा होगा पॉइजन में जाएंगे, उस मिनरल में जाएंगे, पॉइजन में जाएंगे, सोल्ट में जाएंगे, फिर उसमें रेज में जाएंगे। समझ आ रही जी? मिनरल में बहुत बड़ा जो ग्रुप है वो आर्सेनिक फैमिली काफी बड़ी है, स्पेशली लव, जो आर्सेनिक खुद और आर्सेनिक आयोडाइड, ये वो लोग जो टीबी की हिस्ट्री रखते हैं, खुद या फैमिली, उनके लिए ये कहते हैं ना रहमत है आर्सेनिक आयोडाइड। इसकी फास्फोरस के साथ बड़ी अच्छी दोस्ती है। फास्फोरस के बाद जो आर्सेनिक आयोडाइड कमाल काम करती है, और ये बड़ी आपस में फ्रेंडली चलती हैं और बीमारियों को तबाह व बर्बाद कर देती हैं। तो आर्सेनिक खुद, और उसके बाद आर्सेनिक आयोडाइड स्पेशली लंग्स में। आर्सेनिक का भी बड़ा दर्जा है, हम उसमें सांस में हम आर्सेनिक को बहुत इस्तेमाल करते हैं। इसका खासकर एक टाइम भी है, रात 1 बजे से लेके नीचे जाता है। काली कार 4 से शुरू हो जाती है, ये 1 से शुरू हो जाती है। अक्सर मरीज़ आपको कहेंगे जब जो ही 1 बजता है तो मेरी रेस्पिरेटरी ट्रैक में प्रॉब्लम शुरू हो जाता है, तो दैट इज़ द आर्सेनिक। अब कोई आपको कहता है कि 4 बजते हैं या 5 बजते हैं तो मेरा सांस खराब हो जाता है, तो फिर काली कार शुरू हो जाती है। तो इस तरह की भी दवाइयाँ याद की जा सकती हैं, इस तरह से भी दवाइयाँ याद की जा सकती हैं। टाइमिंग भी बड़ी होती है। जैसे लाइको वाला आपके पास आएगा तो वो कहेगा 4 से 8 के दरमियान मेरा रेस्पिरेटरी ट्रैक खराब हो जाता है। तमाम अलामात लाइको की 4 और 8 के दरमियान एग्रीगेट करती हैं। और नेग्लेक्टेड निमोनिया में देखें जी, आपकी लेक्सिस होगी, आपका स्पाइडोस्पर्मा हो गया, आपका ब्रायोनिया हो गया, आपका फास्फोरस हो गया, आपका लाइकोपोडियम हो गया, ये कमाल कार्बोवेज हो गया। आप इनको जब रेस्पिरेटरी ट्रैक में जाके पढ़ें तो आपको मज़ा आ जाएगा कि कितनी डिटेल लिखी हुई है, और ये सारी जान बचाने वाली है। और ये जो फास्फोरस है, ये जो आर्सेनिक है, जब हम जिक्र करेंगे इंटरस्टिशियल सेल डिजीज का, तो ये बेसिकली बहुत डीप जाके सेल के लेवल पे काम करते हैं, ये बहुत नीचे जाके DNA के लेवल पे काम करते हैं। मैं आपको इसलिए समझा रहा हूँ कि ताकि आपको चीज़ें समझ आ जाएं और फिर आप उठा के जहाँ जहाँ मर्जी है इसको लगाएं। अब काली सल्फ है, काली सल्फ, एंटमटार्ट, स्टेनम, सेनेगा, सेनेगा भी लगा। देखिए काली सल्फ, एंटमटार्ट, स्टेनोमेट, सेनेगा, ये वो दवाइयाँ हैं जिनके अंदर खड़खड़ाहट होती है। ये ब्रोंकाइटिस की बड़ी दवाइयों में इसका है। ये सारी निमोनिया पे भी काम करती हैं। स्टेनोमेट के अंदर कसरत से हम इस्तेमाल करते हैं, बच्चों से लेके बड़ों तक। स्टेनोमेट का जो खासा है कि ये आपके चेस्ट को ताकत देती है। वो फेफड़े जो बलगम नहीं बाहर फेंक सकते, जिनके अंदर ताकत नहीं है, वो कमज़ोर हैं, आप उनको स्टेनोमेट देंगे तो उनके अंदर ताकत आ जाएगी।
और उसके बाद आप एंटोमटाल दें या आप काली सल्फ दें या आप सनेगा दें। ये सनेगा जो है बेसिकली ओल्ड एज लोगों की दवाई है, ओल्ड एज जिनको दमा होता है, पुराने बाबे बूढ़े जो होते हैं उनको सनेगा बहुत अच्छा है। लामते हैं एंटोमटाल भी ग्रुप मिनरल ग्रुप से इसका तल्लक है। काली सल्फ भी खड़खड़ाहट में, काली सल्फ भी मिनरल ग्रुप से तल्लक रहता है और बहुत बड़ी दवाई है। एक डॉक्टर है टेस्ट वो इसको बड़ा डिफरेंशिएट करता है। काली सल्फ जो है वो कहता है जी म्यूकस मेम्ब्रेन स्किन की डेप्थ तक चली जाती है और स्किन में कैंसर में भी यूज होती है, ये मिर्गी में भी यूज होती है। फिर जो है कैलकेरिया सल्फ है वो कहता है कि ये जब अपर सल्फ और कैलकेरिया सल्फ में वो कहता है कि ये पस के इस्तेमाल होती है। बड़ा मजे का डिफरेंस वो कहता है जो ग्लैंडुलर इश्यू आ जाते हैं, ग्लैंडुलर इशू जो आते हैं, लिम्फ के इशू आ जाते हैं तो फिर वो अपर सल्फ आ जाती है और फिर पस बनने के अमल जब हो जाता है तो उसको ड्राई करने के लिए फिर कैलकेरिया सल्फ इस्तेमाल। बड़ा मजे का उसका एनालिसिस है। तो ये जो डिफ्रेंशिएट करना जो है ना इसको सीखें। सनेगा बेसिकली बहुत अच्छा काम करती है जिनके बूढ़ों का दमा होता है, खांसी होती है और उसके अंदर बलगम बोलता है, दैट इज सनेगा। स्टेनम में ताकत देता है। एंटोटाम खड़खड़ाहट, अक्सर बच्चे खांसी से खड़खड़ होती है आवाज, साउंड, विजिंग, ये स्टेनम में एंटम था। और ये ध्यान में रखें कि कभी एंटम टार्ट और काली सल्फ को अपने गट्ठे भी नहीं देना, ये दोनों एक दूसरे की मुखालिफ भी हैं। एंटम टार्ट से काली सल्फ ज्यादा गहरी है, लेकिन बीच में कोई दवाई दे के आप दे सकते हैं, लेकिन इसको अल्टरनेट कहीं नहीं करना, ये काम बड़ा ख़राब हो जाता है। रिलेशनशिप में मैं लेक्चर बनाऊंगा, लेकिन मैं रात सार ये भी बोलता रहता हूँ साथ साथ, रिलेशनशिप मेडिसिन की बड़ी ज़रूरी है। अंधाधुंध जो लोग मारते हैं ये बंदे मर जाते हैं। रिलेशनशिप पे बड़ा कंट्रोल होना चाहिए। एक छोटी सी किताब मिलती है कैंट की रिलेशनशिप पे, आप वो रखें टेबल पे। एक जड़ी दवाई देते हैं, आप खुद दवाई देते हैं, खुद दवाई को या मुखालिफ दवाई दे देते हैं या उसके असर को ज़ाहिर कर देते हैं। वगरना मैं कहता हूँ रिलेशनशिप की किताब आपके पास है और आपकी ग्रिप है मटीरियल मेडिका पे, डिजीजेस पे, आप ये दवाई दी, अगली दवाई तो उसने लिखी है कि आपने अगली कौन सी देनी है। ये असर ज़ाहिर करेगी, ये मुखालिफ सिमत में जाएगी, ये इसके असर को तेज करेगी, ये इसकी मावन है, ये इसकी हेल्पिंग है। तो लिहाजा मेडिकल साइंस जो है ना है मज़े की, लेकिन ये दिलचस्पी के बगैर मज़े की नहीं है, इंटरेस्ट के बगैर। मुझे ज़माना हो गया प्रैक्टिस करते हुए, मेरे फिर भी टेबल पे रिलेशनशिप की किताब पढ़ी होती है। मैं कई दिन नहीं खोलता, लेकिन रिलेशनशिप खोल लेता हूँ। फर्क नहीं पड़ा तो अगली दवाई आपके सामने पड़ी होती है। डिफरेंशिएट करना, एक दवाई को दूसरी दवाई से डिफरेंशिएट करना, सोल ऑफ ड्रग्स को समझना, उसकी मोडालिटी को समझना, उसकी कमी बेशी को समझना, यही, और फिर रिलेशनशिप को समझना, ये एक गुर है, ये गुर है, ये आर्ट है और ये साइंस भी है। कोरोलियम रूब्रम, कोरोलियम रूब्रम में ये मूंगे से बनती है, जो सिपिया सिप्स होते हैं। ये खुश खांसी, एलर्जीज की बड़ी मजेदार दवाई है कोरोलियम रूब्रम। नेट्रम सल्फ साइकोटिक से आती है, ये भी तर जो दमा होता है जिसमें नमी वाले वक्त में नेट्रम सल्फ बहुत अच्छा करती है। जैसे रेनिया मैंने कहा था, रेनिया बहुत अच्छा करती है, वहाँ नेट्रम सल्फ बहुत अच्छा करती है। साइकोटिक बेस है इसकी। और हमने 2 ग्रुप हमने बनाए होते हैं शॉर्टली उसको करने के लिए, जैसे मैंने कहा कि ऑक्सीजन की मिकदार बढ़ाने के लिए फौरी, जिसमें लेक्सिस है, लाइको है, कार्बोवेज है, हम इस तरतीब से दे देते हैं। लेक्सिस 2, लाइको 2, कार्बोवेज 2,
ये 2-4 साइकिल करते हैं तो मरीज की ब्रीदिंग बहाल हो जाती है। इसी तरह एक ग्रुप और है आर्सेनिक, नेटम सल्फ, एपिकॉक, ये भी फौरी रिकवरी देता है, सांस को बहाल कर देता है। आर्सेनिक, नेटम सल्फ, एपिकॉक, और ये हम 30 में देते हैं, 30 में ही काम करता है। इमरजेंसी, सांस बहाल करना है। ये सारे क्लिनिकल प्रैक्टिस है और इसमें ख्याल रखा गया है सारा कॉम्प्लीमेंट्री का, मामन का, एंटीडोट का। अब अगर लेक्सिस के बाद मैं कार्बोवेज दे दूंगा तो लेक्सिस के कार्बोवेज को लेक्सिस को उड़ा के रख देगी उसके असर को इजाहिर कर देती, इसलिए हमने बीच में लाइको रखी है। समझ आइए आपको? अब जाके गौर से रिलेशनशिप पढ़ेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये कितनी मेहनत से इसने बनाई होगी और कितने तजर्बात के बाद बनी होगी।